ये गाड़ी हुंडई एक्सेंट में प्रॉब्लम क्या है, ये आउटर मिरर है, दोनों फोल्ड नहीं होता है बटन से। इधर का भी नहीं हो रहा है, वहाँ का भी नहीं हो रहा है। इसको देखेंगे क्या प्रॉब्लम है, इसमें वायरिंग कहाँ कहाँ से आता है, वायरिंग का डायग्राम क्या है, किस पिन में वायरिंग कनेक्शन, वायरिंग का फॉल्ट है या स्विच का फॉल्ट है। देखते हैं। स्ट्रीम खोल देना है। यह है मिरर का सॉकेट। ये 10 पिन का वायर है, 10 वायर लगा हुआ है इसमें। बारह पिन का सॉकेट है, मगर 10 वायर का ही कनेक्शन इसमें। तो किस में इसमें वोल्टेज आना चाहिए, किस में ग्राउंड आना चाहिए, और इसका ये यहाँ से जब ऐसा पुश करो तो मिरर फोल्ड होना चाहिए, वो फोल्ड नहीं हो रहा है। तो क्या कारण है, ये स्विच भी दूसरा लगा के देख लिया है मगर फोल्ड गया नहीं, मिस्टेक गया नहीं इसका। और देखते हैं इसका वायरिंग। यहाँ फ्यूज का लोकेशन है यहाँ पे, और ये देखिए ये जो एसएससी लिखा हुआ है, जो एसएससी लिखा हुआ है, इस पिन से सप्लाई यहाँ पे 12 वोल्ट आता है। यहाँ पे वो आना चाहिए और एक ग्राउंड आना चाहिए, तो जाके ऑपरेट होता है। फिर से देखिए कौन सा पिन से आता है आपको। ये जो एसएससी लिखा हुआ है 10 नंबर का, 10 एम्पियर का फ्यूज आता है, तो उस फ्यूज से यहाँ तक सप्लाई आना चाहिए। तो देखते हैं अगर नहीं आ रहा तो क्या प्रॉब्लम है। ये देखिए इसका जो वायरिंग है मिरर फोल्डिंग का, ये 2 वायर है। पर ऊपर से जो आता है पिंक और येलो कलर का है वायर, जो फोल्ड होता है अप और डाउन। और यहाँ से जाता है, ये देखिए यहाँ से जाता है पिंक, येलो और ग्रीन जो आता है बीसीएम से। तो इसका फोल्ड क्या है, बीसीएम का। बीसीएम कहाँ पे है इसका, ये देखिए ये जो है इसका बीसीएम है, इसके अंदर से ही सप्लाई इसका आता है। तो इसको एक बार चेंज करके देखते हैं। देखिए सारे सिस्टम खोल दिया है ऐसे। ये इसका बीसीएम है, इसमें एक इस वोल्टेज वायर में जो येलो कलर और ब्लैक कलर का है, इसमें सप्लाई नहीं आ रहा है, जिसकी वजह से मोटर काम नहीं कर रहा। ये जो है एसेसरीज से सिग्नल आता है ग्रीन कलर का। ये जो है इसका मोटर, ये येलो और पिंक 2 इसका मोटर का है वायर। और ये जो है ब्लैक कलर का, यहाँ से मैं ज्वाइंट किया हूँ ब्लैक कलर का, वो ब्लैक कलर ग्राउंड आता है, ये पॉजिटिव आना चाहिए। तो ये नहीं आ रहा है, तो ये नहीं आ रहा है। तो देखेंगे इसमें प्रॉब्लम क्या है, किस वजह से प्रॉब्लम नहीं आ रहा है। मेन सप्लाई है जो, कोई नहीं आ रहा है इसको। तो देखते हैं इसका जो सप्लाई नहीं आ रहा है, यहाँ से होते हुए देखिए क्या क्या मेरे को खोलना पड़ा, क्या क्या तकलीफें हुई, कितना हैरानी हुई। यहाँ से होते हुए यहाँ पे जो सॉकेट लगता है, यहाँ से होते हुए ये सॉकेट फिर यहाँ से ऐसा आएगा वायरिंग, और इस कपलर में प्रॉब्लम क्या निकला, ये देखिए यहाँ कट था वायर, इसके वजह से यहाँ पे सप्लाई नहीं आ रहा था। और इस कपलर से इस कपलर में जाएगा, ये देखिए यहाँ पे जला हुआ है,
देख रहे, ये प्रॉब्लम था। इस कपलर से इस कपलर में जाएगा, फिर यहाँ से एक इस फ्यूज बॉक्स में आ जाएगा, BCM जिसको बोलते हैं, BCM में आ जाएगा कनेक्शन। BCM के किस पिन पर आता है वो भी दिखाता हूँ आपको सप्लाई, और इसका वायरिंग का डिटेल भी बताता हूँ, किस पिन में क्या क्या वायरिंग आता है और कहाँ कहाँ सप्लाई जाता है। तो बने रहिए वीडियो में। ये देखिए वायर जल गया अंदर से, यहाँ से, जिसकी वजह से इसको 12 वोल्ट की सप्लाई नहीं मिल रहा था BCM के थ्रू। ये ऑटो कट होता है, गाड़ी हीट होने पे वाइंडर हीट होएगा तो ऑटोमेटिक कट हो जाता है वायरिंग। ये देखिए इस पिन का सप्लाई यहाँ से डायरेक्ट, ये देखिए ये है मेमोरी का है। ये देखिए मेरा बजर भी बज रहा है, यहाँ से आता है जो है लिखा है ना मेमोरी 10 नंबर मेमोरी लिखा, वहाँ से सप्लाई डायरेक्ट इसको आता है। अभी ये सॉकेट लगाते हैं, फिर चेक करते हैं। लगाओ सॉकेट जरा तुम। इस पिन का वायर, ये जो वायर है ये यहाँ से आता है एसेसरी, इस फ्यूज से आएगा, इस फ्यूज से आएगा ग्रीन कलर का वायर। ये दो वायर हो गया जो पिंक और येलो, ये फोल्डिंग का वायर मोटर में जाता है इसका। ये हो गया ग्राउंड, और ये हो गया मेन डायरेक्ट जो फ्यूज यहाँ से आता जा, जिसका प्रॉब्लम था। ये मेमोरी से आएगा, इसमें आएगा मेमोरी से, ये सप्लाई मेमोरी के फ्यूज से आएगा। ये 4 कनेक्शन आएगा तो आपका फोल्डिंग मिरर काम करेगा, नहीं करे होएगा तो ये काम नहीं करेगा। मैं इसका कनेक्शन मीटर से दिखा रहा हूँ। ये देखिए मेन जो वायर है ये, अभी ये 4 वायर है जो फोल्डिंग मिरर के लिए काम करता है। तो पॉजिटिव किस पिन में आएगा, ये देखिए ये पॉजिटिव का वायर है, पॉजिटिव इस पर आना चाहिए। ये देखिए मीटर में यहाँ पॉजिटिव आ रहा है, यानी बजर बज रहा है तो पॉजिटिव आ रहा है। और ग्राउंड इस पिन पर आना चाहिए। ये पॉजिटिव हो गया, ये ग्राउंड हो गया, और ये दोनों मोटर का वायर हो गया, जिसमें ये मोटर में जाता है वायर है। अभी इसको मैं वोल्ट मीटर पर करता हूँ 20 पे, दिख रहा है क्या 20 पे कर रहा हूँ। तो देखिए यहाँ पे आपको इसको बॉडी अर्थ करेंगे तो देखिए यहाँ पे 12 वोल्ट आ रहा है बराबर, और यहाँ पर ग्राउंड आना चाहिए, ये ग्राउंड। ये देखिए ये प्रॉपर आपका वायरिंग ऐसा होना चाहिए। अगर यहाँ पे करंट नहीं आ रहा है तो आपका मिरर फोल्ड नहीं होगा। और ये जो 2 वायर है ये इसका है, यहाँ जाता है। इसका वायरिंग में दिखा दूँ आपको, यहाँ जाता है, इस पिन में यहाँ दिखाओ। लौक रहा है, यहाँ से इसमें मिरर में जा रहा है। तो 2 वायर मिरर में गया, एक ग्राउंड एक पॉजिटिव, ये 2 हो गया। बाकी वायर जो है ये सब मीटर इसका काम करता है, ये ऊपर नीचे अप डाउन करने का इसका वायरिंग है। तो इसका वायरिंग का डिटेल आपको बाद में देंगे दूसरे वीडियो में। अगर वीडियो अच्छा लगा, हेल्पफुल लगा तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। ये सॉकेट निकालो।
इसका वायरिंग डायग्राम में मैं आपको दे दूंगा। ये देखिए ऐसा पिन रखने का। अच्छा दिखाओ, पकड़ो। आपको पिन का काउंट बता दूं, एक नंबर, 2 नंबर खाली रहेगा, 3 में वायर है, 4, 5 भी खाली, 6, 7, यहाँ से जाएगा 1 2 3 4 5, ऐसा 1 2 3 4 5 6 7। ये देखिए 7 8 9 10 11 12 ऐसा रहता है। यहाँ से गिनेंगे फर्स्ट नंबर 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12। 7 नंबर में एसएससी से वायर, 8 नंबर आपका मोटर का वायर, 9 नंबर मोटर का वायर, 10 नंबर ग्राउंड और 11 नंबर पॉजिटिव। इतना वायर है आपका। और ये है जो इसका है मिरर का। मैं इसका वायरिंग डिटेल भी आपको दे देता हूँ। वीडियो अच्छा लगे, क्योंकि ये गाड़ी में बहुत हैरान हुआ था मैं। पूरा खोला हुआ है, देख लीजिए। पूरा सिस्टम चेक करने के बाद फॉल्ट वहाँ पे मिला। और मीटर को मैं आपको फोल्ड करके भी दिखाता हूँ। फोल्ड करो, वहाँ से बटन से फोल्ड करो। ये देखिए होने लगा फोल्ड। दोनों होएगा, उधर का भी दिखाता हूँ आपको। करो, देखिए यहाँ भी हो रहा है। पहले ये दोनों काम नहीं कर रहा था, इसके लिए सब सिस्टम चेक किया, सारा सिस्टम चेक किया। करने के बाद फॉल्ट मिला अपने को। वहाँ पर वायरिंग का था। ये गाड़ी थी एक्सेंट, जिसमें बीसीएम लगा हुआ है, बीसीएम मॉडल है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग।